الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درشرين پڑھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم دوستو بھائی اور بزرگو اللہ کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں دین کی نسبت پر ایمان کی نسبت پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی نسبت پر تھوڑی دیر کے لیے ہمیں اپنے گھر میں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور میرے پیارے دوستو یہ مبارک دین ہے مبارک گھڑی ہے کہ ہم ایک اہم فریضے کو ادا کرنے کے لیے آئے ہیں اللہ سے دعا کر لو اللہ تو نے جیسے میں یہاں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے ہیں میرے پیارے دوستو یہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا یہ اللہ ہی کی توفیق سے ہوتا ہے اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ اپنے بندے سے محبت کرتے ہیں اور بندہ بھی اپنے پروردگار سے محبت کرتا ہے اس لیے کہ اللہ تمام بندوں سے محبت کرتا ہے چاہے بندہ اللہ کی فرما برداری کر کے زندگی گزارے تب بھی اللہ اس سے محبت کرتا ہے تب بھی اللہ اس کو کھلاتا ہے تب بھی اللہ اس کو روزی دیتا ہے اور اگر بندہ اللہ کی نافرمانی کر کے زندگی گزارتا ہے اللہ کے احکام کو توڑ کر زندگی گزارتا ہے تب بھی اللہ اسے محبت کرتا ہے لیکن یہاں پر جو محبت ہے وہ اللہ کی خصوصی محبت ہے کہ اللہ جس بندے سے زیادہ محبت کرتے ہیں اسی کو اپنے گھر کی طرف بلاتے ہیں جیسے ہم اپنے گھر میں کس کو دعوت دیتے ہیں جس سے محبت ہوتی ہے ہم اپنے گھر میں کس کو بلاتے ہیں جس سے محبت ہوتی ہے تو اللہ بھی اپنے گھر میں اسی کو بلاتا ہے جس سے محبت ہوتی ہے تو دعا کرو اللہ نے اپنی محبت میں جیسے یہاں اپنے گھر میں بلا لیا ہے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی داخل فرمائے میرے پیارے دوستو یہ اللہ کے گھر میں جمع ہو کر بیٹھنا یہ اللہ ہی کی توفیق سے ہے اور بڑے خوش قسمت ہے وہ لوگ
बड़े खुश नसीब है वो लोग जो अल्लाह के घर में जमा होकर बैठते हैं, जो नमाजों के लिए आते हैं, और बड़े डरने का मकाम है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के घरों में नहीं आते हैं, नमाजें नहीं पढ़ते हैं, अल्लाह के घर में जमा होकर नहीं बैठते हैं, अल्लाह के घर को आबाद नहीं करते हैं, उन लोगों के लिए बड़े डरने का मकाम है। इसलिए कि जब हम कुरान करीम को उठाएं तो कुरान करीम वो किताब है जो हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, और कुरान करीम के कलाम से बढ़कर किसी का कोई कलाम सच्चा हो ही नहीं सकता। ये कुरान करीम में बयान फरमाया कि कयामत का मैदान कायम होगा। अरे बोलो, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? अरे बोलो ना, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? कयामत आएगी। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, यौम यफिरुल मरु मिन अखीही व उम्मीही व अबीही व सहिबती व बनी। अल्लाह फरमाते कयामत का मैदान वो मैदान होगा कि उस वक्त अब बाप बेटे के काम आने को तैयार नहीं, बेटा बाप के काम आने को तैयार नहीं, माँ बेटी के काम आने को तैयार नहीं, बेटी माँ के काम आने को तैयार नहीं, दोस्त दोस्त के काम आने को तैयार नहीं। कयामत का मैदान कायम होगा। उस वक्त कोई किसी का साथ देने को तैयार नहीं होगा। उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक ऐलान होगा। क्या ऐलान होगा? यबना आदम उस जुदूनी, ए मेरे बंदो तुम मेरे सामने सजदा करो, ए मेरे बंदो तुम मेरे सामने सजदा करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग दुनिया में मस्जिदों में आते थे, जो लोग नमाज़ें पढ़ते थे, जो लोग अल्लाह के घरों को आबाद करते थे, कल कयामत के मैदान में ऐलान होगा, मेरे बंदो मेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाओ, मेरे सामने सजदा करो। तमाम के तमाम लोग सजदे में गिर जाएंगे, और अभी उनका सजदा मुकम्मल हुआ नहीं होगा कि अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, ए मेरे फरिश्तों, ये मेरे प्यारे बंदे हैं, ये मेरे लाडले बंदे हैं, ये मेरे चहीते बंदे हैं, ये मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं, मैं उनसे मोहब्बत करने वाला हूँ, इन तमाम को जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमा दो। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमाए। और मेरे प्यारे दोस्तों, बड़े डरने का मकाम है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के घरों में नहीं आते हैं, जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, जो अल्लाह के घर को आबाद नहीं करते हैं। कल कयामत के मैदान में उन लोगों को भी ऐलान होगा। क्या ऐलान होगा? यबना आदम उस जुदूनी, ए मेरे बंदो तुम मेरे सामने सजदा करो। तो मेरे दोस्तों, जो लोग दुनिया में मस्जिदों में नहीं आते थे, कुरान करीम कहता है यौम युक्षफु अन साकीहिम व युदअऊना इला सुजूद फला यस्ततियून। जो लोग दुनिया में मस्जिदों में नहीं आते थे, जो लोग नमाजें नहीं पढ़ते थे, जो लोग अल्लाह के घरों को आबाद नहीं करते थे, कल कयामत के मैदान में उन लोगों से भी कहा जाएगा मेरे बंदो तुम मेरे सामने सजदा करो। मेरे प्यारे दोस्तों, वो लोग सजदा करने की कोशिश करेंगे, वो लोग झुकने की कोशिश करेंगे, लेकिन अल्लाह ने उनकी कमर को लोहे की तरह टाइट कर दिया होगा। सट, जैसे लोहे को मोड़ना चाहो मोड़ सकते? नहीं मोड़ सकते। तो अल्लाह ने उनकी कमर को लोहे की तरह टाइट कर दिया होगा, सट कर दिया होगा। वो कहेंगे इलाहुल आलमीन, हम तो तेरे सामने झुकना चाहते हैं, हम तो तेरे सामने सजदा करना चाहते हैं, लेकिन तूने तो हमारी कमर को लोहा बना दिया, अब हम तेरे सामने सजदा कैसे कर सकते हैं? उस वक्त अल्लाह फरमाएंगे वक़द कानू युदाउन इला सुजूदी वहुम सालिमून। मेरे बंदो ये बहाने न बनाओ, इसलिए कि दुनिया में तुमको सही सालीम बनाया था, दुनिया में तुम्हारी कमर पर कोई रुकावट नहीं थी, तुम्हारी कमर में कोई रुकाव नहीं था, कोई झुकाव नहीं था। उस वक्त मैं तुमको अपने घर की तरफ बुलाया करता था, मौज़िन की आवाज़ दिन में 5 मरतबा तुम्हारे कानों में आया करती थी, हैया अलस्सला हैया अलफला। तुम दुकानों में बैठ कर मौज़िन की आवाज़ को सुना करते थे, तुम घर में बैठ कर मौज़िन की आवाज़ को सुनते थे, तुम बाहर से निकलते थे इमाम की आवाज़ तुम्हारे कानों में आती थी, लेकिन तुम मस्जिदों में नहीं आते थे। आज मुझे तुम्हारे सजदों की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह फरिश्तों से कहेंगे मेरे फरिश्तों, ये मेरे वो बंदे हैं जो दुनिया में नमाज पढ़ने वाले नहीं थे, जो दुनिया में मेरे घर को आबाद करने वाले नहीं थे, आज इन तमाम को ले जाओ और उन्हें घसीटो, मुंह के बल घसीट कर जहन्नम के आखिरी तबके में फेंक दिया जाएगा। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज से हम सब इरादा करें कि हम नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, नमाज अपनी ज़िंदगी में दाखिल करेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए कि मेरे प्यारे दोस्तों, ये दुनिया की ज़िंदगी आर्जी ज़िंदगी है, दुनिया की ज़िंदगी फ़ानी ज़िंदगी है। कोई इंसान दुनिया में न हमेशा के लिए आया है, न हमेशा रहने वाला है। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप लोग ये कहते होंगे कि भाई मौलाना की बात सुनते हैं, तबलीग वालों की बात सुनते हैं, दावत वालों की बात सुनते हैं, तो बस एक ही बात कही जाती है कि आखिरत की तैयारी करो, दुनिया को छोड़ दो, ये भी नहीं कहा जाता। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मौत का यकीन, ऐसे तो आज लोगों ने दुनिया में बड़ी बड़ी हकीकतों का इनकार कर लिया। बहुत से लोग ऐसे आए जिन्होंने बड़ी
بڑی حقیقتوں کا انکار کیا, اللہ کے وجود کا انکار کیا. بہت سے لوگ ایسے آئے جنہوں نے فرشتوں کا انکار کیا, بہت سے لوگ ایسے آئے جنہوں نے قیامت کے دن کا انکار کیا. لیکن موت ایک ایسی سچی حقیقت ہے, موت ایک ایسی مسلم اور پکی حقیقت ہے کہ دنیا میں کسی بھی کونے میں رہنے والا انسان ہو, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا انسان ہو, کسی بھی جماعت سے تعلق رکھنے والا انسان ہو, وہ اس بات کا یقین کرتا ہے کہ مجھے مرنا ہے اور میں ضرور مرنے والا ہوں. اگر یہ باتوں کا یقین علماء کی باتیں سن کر نہیں آتا ہے, مسجدوں میں مذاکروں میں جو باتیں ہوتی ہیں ان باتوں کو سن کر نہیں آتا, تو کم سے کم ہم اپنے رشتہ داروں کو دیکھ لیں کہ ہم میں سے کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنے سگے ہاتھ سے اپنے باپ کو دفن کیا ہوگا. ہم میں سے کتنے ایسے ہوں گے کہ وہ ماں جنہوں نے ہمیں شفقت سے پالا, محبت سے پالا, ہر وقت محبت کی نگاہوں سے ہمیں دیکھا, ہمارے ہاتھوں سے ہم نے ماں کو دفن کیا ہوگا. ہم میں سے کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے ہمارے رشتہ داروں کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہوگا, اور ہم نے اپنی آنکھوں سے کتنے جنازے دیکھے ہیں. تو میرے پیارے دوستوں, میں بات آپ لوگوں کو اصل یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ یہ نہ سمجھنا کہ کاروبار کو چھوڑ دینا چاہیے, آپ یہ نہ سمجھنا کہ دنیا میں کمانا چھوڑ دینا چاہیے. میں یہ کہنے آیا ہوں کہ کاروبار کرنا ہے, دنیا میں مال کمانا ہے, اس لیے کہ مسلمان مالدار ہو سکتا ہے, دنیا دار نہیں ہو سکتا ہے. صحابہ کرام کو دیکھو, اللہ نے بہت مال دیا تھا, صحابہ کرام کے پاس اتنا مال تھا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا ہے کہ اللہ نے ان کو اتنا مال دیا تھا کہ پہلا اونٹ مکے کے کنارے پر, آخری اونٹ مدینے کے کنارے پر. تمہارے شہر میں کسی کے پاس اتنا نہیں ہوگا, بلکہ پورے ہندوستان میں کسی کے پاس اتنا مال نہیں ہوگا. تو میرے دوستوں, مال کا کمانا کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن یہ مال اگر ہمیں نمازوں سے غافل کرتا ہے, یہ مال اگر ہمیں اللہ کی محبت سے غافل کرتا ہے, یہ مال اگر ہمیں مسجد میں نہیں آنے دیتا, تو یہ مال کے کمانے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن کریم میں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اللہ فرماتے, ایمان والو, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تم مال کی محبت میں ایسے مبتلا ہو جاؤ, دنیا کو کمانے میں ایسے ملوث ہو جاؤ کہ اللہ کے دین کی محنت سے غافل ہو جاؤ, نمازوں سے غافل ہو جاؤ, اللہ کے گھر میں آنے سے غفلت برتو. تو یہ مال اگر کسی نے ایسا کیا, جس کو اس کے مال نے نمازوں سے غافل کر دیا, جس کو اس کے مال نے اللہ کے راستے کی محنت سے غافل کر دیا, جس کو اس کے مال نے اللہ کے گھر کو آباد کرنے کی محنت سے غافل کر دیا, اللہ فرماتے, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ, اس سے بڑھ کر, فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, دنیا اور آخرت میں نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. تو میرے دوستو, مال کمانا چاہیے, بہت ضروری ہے مال کمانا. ہاں, یہ بھی میری بات سن لو, مال کمانا بہت ضروری ہے, مال کمانا چاہیے. اور حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, التاجر الصدوق الامین یوم القیامہ مع النبیین والصدیقین والشہداء. اللہ اکبر! ارے بولو, نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ ارے بولو نا میرے پیارے دوستو, نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. ہمارے نبی فرماتے ہیں, التاجر الصدوق الامین, تجارت کرنے والا, کاروبار کرنے والا, دنیا کمانے والا, کل قیامت میں نبیوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا, کل قیامت میں صدیقین کے ساتھ, سچوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا, کل قیامت میں شہیدوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا. کون سا تجارت کرنے والا؟ جو امانت داری کے ساتھ تجارت کرتا ہے, جو سچ بول کر تجارت کرتا ہے. اللہ نے کتنا اونچا مقام دے دیا, علماء کے ساتھ نہیں کہا, نبیوں کے ساتھ. نبی اللہ کے معصوم بندے ہوتے جن کا کوئی گناہ نہیں ہوتا. اگر دنیا میں انسان حلال کمائی کرتا ہے, حلال روزی کو حاصل کرنے کے لیے محنت کرتا ہے, اور ساتھ میں نمازوں کی بھی پابندی کرتا ہے, وہ بندہ, ہم نبی کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہہ سکتے ہیں کہ کل قیامت میں ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوگا جن لوگوں کے مقام کو ہم پہنچ تک نہیں سکتے ہیں. تو میرے پیارے دوستو, آج سے ہم سب ارادہ کریں, کہو انشاءاللہ, کہ ہم نماز کی پوری پوری پابندی کریں گے انشاءاللہ, نماز ہر وقت پڑھیں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ میرے پیارے دوستو, انصاف سے کہو, اللہ نے ہمیں جمعہ کے دن نہیں کھلایا, اللہ نے ہمیں ساتوں دن کھلایا ہے. ہم نے ساتوں دن اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا, ساتوں دن اللہ کے رزق سے فائدہ اٹھایا, ساتوں دن اللہ کی ہواؤں سے فائدہ اٹھایا, اور آج اللہ کو حاضری دینے کے لیے آئے تو جمعہ کا دن ملا. ارے میرے پیارے دوستو, سوچنا چاہیے
कि हम किस रब के साथ गद्दारी कर रहे हैं और किस रब को नाराज कर रहे हैं। इसलिए आज से हम सब इस बात का पक्का इरादा करें कि हम नमाज की तो पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाल्लाह। इसलिए कि मेरे प्यारे दोस्तों, ये जुमा का दिन है, बड़ा मुबारक दिन है, महीना भी बड़ा मुबारक है कि हज का महीना है। इस महीने में हाजी लोग हज करने के लिए जाते हैं। अल्लाह से हम सब दुआ करें, अल्लाह हम सबको हज की ज़ियारत नसीब फरमाए, अल्लाह हम सबको काबातुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अतहर की ज़ियारत अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। ये मुबारक महीने में ये भी दुआ कर लो। और मेरे प्यारे दोस्तों, आगे महीना कुर्बानी का आ रहा है, वो कुर्बानी वाला महीना भी बड़ा मुक़द्दस महीना है। लेकिन आज हम मुसलमान बंदे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती, अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया, हम नमाज को न समझ सके। नमाज कितनी ज़रूरी चीज़ है, अगर हमें नमाज न समझ में आए तो दूसरे मसाइल हमारे सामने क्या बयान किए जाए, दूसरी बातें क्या समझाई जाए। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आज से हम इरादा तो पक्का रखें, आज से हम सब दिल में इरादा कर लो कि अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना दे, अल्लाह हम सबको तेरे घर का आबाद करने वाला बना दे। इसलिए कि हम लोग नमाज को गुनाह नहीं समझते। नमाज छोड़ना, भाई बाज़ कहते हैं भाई मैं जुमा की नमाज़ तो पढ़ता हूँ, बस कहते हैं मौलाना जोहर पढ़ ली, असर पढ़ ली, मगरिब पढ़ ली, सिर्फ फजर नहीं पढ़ता, उसमें क्या हो गया, क्या हो गया मेरे दोस्तों? वो यहाँ नहीं पता चलेगा क्या हो गया, वो कयामत के मैदान में पता चलेगा कि क्या हो गया। एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, इस हदीस को ज़रा तवज्जो से सुनना। एक सहाबी अल्लाह के रसूल के पास आए और कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं अपने ऊँट की शिकायत आपको करने के लिए आया हूँ। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या शिकायत करना चाहते हो? वो साहबी कहते हैं, अल्लाह के रसूल, मेरा एक ऊँट है, मैंने उसको अच्छी तरीके से खिलाया है, अच्छी तरीके से पिलाया है, उसकी अच्छी परवरिश की है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है, अल्लाह के रसूल, मजदूर आदमी हूँ, पूरे दिन मजदूरी करता हूँ, रात को थका पका सोता हूँ, कभी कभी ऐसा होता है मेरा ऊँट ऐसी सख्त और ऐसी डरावनी आवाज़ें निकालता है जिसकी वजह से मेरी नींद ख़त्म हो जाती है। हमारे नबी ने वो सहाबी की बात को सुन लिया और फरमाया कि हमने आपकी बात को तो सुन लिया, अब आपके ऊँट की बात को सुनेंगे कि आपका ऊँट क्या कहना चाहता है। और अल्लाह के रसूल वो नबी है जिनको अल्लाह ने जानवरों की ज़ुबान का भी इल्म दिया था। अल्लाह के रसूल ने ऊँट को बुलाया। मेरे दोस्तों, किताबों में लिखा कि वो ऊँट हमारे आका के सामने आया और इस तरीके से बैठा जैसे हम तहियात में बैठते हैं और अपनी गर्दन को झुका लिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये क्या मामला, मैं तेरे मालिक की शिकायत सुनता हूँ कि तू अपने मालिक को रात को सोने नहीं देता, वो ऊँट क्या कहता है? अल्लाह के रसूल, मुझे अपने मालिक से कोई दुश्मनी नहीं है, मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं, मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं, मुझे अच्छा खिलाते भी है, लेकिन मामला ये है अल्लाह के रसूल, मेरे मालिक मजदूर आदमी है, मजदूरी करते हैं, मगरिब की नमाज़ पढ़ते हैं, मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद खाना खाते हैं, मुझे भी खाना खिलाते हैं और कुछ देर कमर सीधी करने के इरादे से लेटते हैं, ईशा की नमाज़ पढ़ी हुई होती नहीं है, नमाज़ छोड़ने का इरादा नहीं है, जैसे आज हम लोग करते हैं ना भाई, चार नमाजें पढ़ ली, ईशा की नमाज़ दुकान से देर से छोड़ दी तो क्या फ़र्क पड़ता है, ये इरादा नहीं है, सिर्फ कमर सीधी करने के इरादे से लेटते हैं और नींद उन पर गालिब आ जाती है, उन्हें शिद्दत की नींद आ जाती है, हालांकि उन्होंने ईशा की नमाज़ पढ़ी हुई होती नहीं है। अल्लाह के रसूल से वो ऊँट कहता है, अल्लाह के रसूल, मुझे अपने मालिक से कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन मेरा मालिक बगैर नमाज के सोया है, मुझे ये डर है कि कल कयामत में अल्लाह ने मुझे पूछ लिया कि तूने अपने मालिक को नमाज के लिए क्यों नहीं जगाया था, तो मैं क्या जवाब दूंगा। मुझे अपने मालिक से कोई दुश्मनी नहीं है, मैं डर ये रखता हूँ कि कल कयामत में अल्लाह ने पूछा कि तेरा मालिक बगैर नमाज के सोया था और तूने अपने मालिक को नमाज के लिए क्यों ना जगाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक ऊँट के दिल में अपने मालिक की नमाज के बारे में इतना खौफ है कि कल कयामत में अल्लाह ने पूछ लिया तो मैं क्या जवाब दूंगा। और आज हम मुसलमान अल्लाह की नेमतों से फ़ायदा उठाकर दिन में पांच वक्त की नमाज़ छोड़ते, हम अल्लाह को क्या जवाब देंगे? इसलिए आज से इरादा करते हो, कहो नमाज की पाबंदी करोगे ना इंशाअल्लाह। आज हम हर गुनाह को गुनाह समझते हैं, हर गुनाह को गुनाह समझते हैं, लेकिन एक बात सुन लो, नमाज का छोड़ देना चोरी करने से भी बड़ा गुनाह है। चोरी करना जायज़ नहीं, ये बहुत बड़ा गुनाह। नमाज का छोड़ देना जीना करने से भी बड़ा गुनाह। जीना करना जायज़ नहीं, बहुत बड़ा गुनाह, लेकिन नमाज का छोड़ देना उससे भी बड़ा गुनाह है। एक शख्स के बारे में लिखा, तवज्जो से सुनना इस बात को, दिल के कानों से सुनना। एक शख्स के बारे में लिखा कि वो फजर की नमाज़ छोड़कर अपने घर से निकला। अब शैतान ने देखा उसने फजर की नमाज़ नहीं पढ़ी, जोहर का वक्त हुआ जोहर की नमाज़ नहीं, असर का वक्त हुआ असर की नमाज़ नहीं, मगरिब की नमाज़ नहीं, ईशा की नमाज़ नहीं। तो रात को शैतान उसके पास आता है, किसके पास? जो नमाज छोड़कर घर से निकला था ना उसके पास आता है।
और कहता है तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं। शैतान इंसान को कहता है तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, तेरा मेरा कोई वास्ता नहीं, इसलिए कि तू तो मर्दूद हो गया। उस वक्त इंसान ने बड़ा अजीब जवाब दिया कि तू मुझे मर्दूद कहता है, अरे मर्दूद तो तू हुआ, इसलिए कि तुझ पर तो पूरी ज़िंदगी लानत होती गई है, तुझ पर तो पूरी ज़िंदगी बिटकार होती गई है। उस वक्त मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे नौजवानों, शैतान ने जो बात कही है उस बात पर आज हम अमल करेंगे, अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना देगा इंशाअल्लाह। इसलिए कि कुरान करीम में तो फरमाया इन शैतान लिल इंसान अदू मुबीन, कि शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है, कभी भी इंसान की रहबरी नहीं कर सकता। लेकिन शैतान क्या कहता है, आपको मालूम है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तमाम के तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म हुआ था ना, वही कुल्ला लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, आदम को सजदा करो, फसजदू, तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया, इल्ला इबलीस, शैतान ने सजदा नहीं किया। अब शैतान की बात सुनो, शैतान क्या कहता है कि मैंने तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इंसान है, इंसान मखलूक के एक सजदे का इनकार किया, और एक सजदे का इनकार करने की वजह से मेरी पूरी ज़िंदगी लानत वाली हो चुकी, मेरी पूरी ज़िंदगी हलाकत वाली हो चुकी, मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बादी वाली हो चुकी, और तूने तो आदम के रब के दीन में 34 सजदों का इनकार किया है। मालूम नहीं तेरा क्या हाल बनेगा, और आज नहीं कई सालों से तू करता आया, तेरी 20 साल की उम्र गुजर गई, 30 साल की उम्र गुजर गई, 40 साल की उम्र गुजर गई, उसके बावजूद तुझे नमाजों की तौफीक नहीं हुई। इससे मेरे प्यारे दोस्तों अंदाज़ा लगा लो कि नमाज का छोड़ना कितना बड़ा गुनाह होगा, कि शैतान ये बात कहने पर मजबूर है। तो आज से हम सब कहो, ज़ोर से कहो इंशाअल्लाह, अरे कहो इंशाअल्लाह, हम सब आज से पूरी पूरी नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सब के दिल में सच्ची पक्की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दाखिल फरमाए। अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना दे। अल्लाह हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुन्नत बाकी सुन्नत पढ़ लें।